सूरज की पहली किरणें गंगा के तट पर गिरती हैं। गांव के बच्चे तालाब में खेल रहे हैं और खेतों में औरतें गा रही हैं। हल चला, धरती माँ मुस्करा। अवध का एक छोटा गांव, 1877 से पहले का समय। एक नौजवान अपने हल को कंधे पर रखे खेत से लौटता है। चौड़ा माथा, आंखों में आग। वही है माहे पासी। माहे कहता है, जिस मिट्टी में पसीना गिरा है उस पर कोई पराया हक नहीं करेगा, चाहे जान चली जाए। गांव में अंग्रेजों के सिपाही आते हैं। वे किसानों से जबरन कर वसूलते हैं, अनाज छीन लेते हैं। जो विरोध करे उसे कोड़े मारे जाते हैं। गांव के चौपाल में कैप्टन रॉबर्ट कहता है, अब यह जमीन ईस्ट इंडिया कंपनी की है, तुम सब हमारे नौकर हो। माहे गरज कर कहता है, हम इस धरती के बेटे हैं, किसी के नौकर नहीं। सैनिक माहे को पकड़ लेते हैं, उसे पेड़ से बांध दिया जाता है। उसकी माँ दूर से चिल्लाती है, पर माहे की आंखें डरती नहीं। रात में गांव के लोग एक गुफा में इकट्ठे होते हैं। माहे पासी, लाखन पासी और कुछ दूसरे नौजवान मशालों की रोशनी में बैठते हैं। माहे कहते हैं, अंग्रेज हमारी रोटी छीन रहे हैं, हमारी औरतों की इज्जत लूट रहे हैं, हमारी धरती बेच रहे हैं। अब या तो जिएं आजाद बनकर या मरें वीर बनकर। सब लोग जय भारत जय पासी के नारे लगाते हैं। मशालें आसमान में उठती हैं। सुबह खेतों के बीच से एक बड़ा जनसमूह निकलता है। हाथों में फरसे, भाले, तीर धनुष और कुछ पुराने बंदूकें हैं। माहे आगे बढ़कर कहता है, आज हमारी मिट्टी गवाही देगी कि पासी झुकते नहीं। डटे रहते हैं घोड़े पर सवार अंग्रेजों की फौज आती है। दोनों ओर से टकराव होता है। खून, धुआं, आग और गरजते नारे। जय माँ भारत माता, माहे पासी अमर रहे। माहे एक सैनिक को गिराता है, दूसरा उसे गोली मार देता है, लेकिन वह खड़ा रहता है, लहूलुहान, फिर भी हाथ में भाला थामे। माहे पासी बुरी तरह घायल होता है, पर अपने गांव की तरफ देखता है। गंगा किनारे खड़े होकर कहता है, मेरे खून से ये मिट्टी लाल हो जाए तो आने वाले बच्चे इसे आज़ादी कहें। वह गंगा में गिर जाता है। लाल लहरों में उसका शरीर तैरता हुआ डूब जाता है। लोग जय माहे पासी का नारा लगाते हैं। आज का गांव, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, खेतों में ट्रैक्टर चल रहे हैं। एक बुजुर्ग टीचर बच्चों से कहता है, जिस मिट्टी पर तुम चल रहे हो बेटा, उसमें माहे पासी का खून मिला है। और जोर से नारा लगाते हैं, जय भारत जय वीर माहे। माहे पासी के नाम से महन का महन नाम पड़ा।